जैसे कि दोस्तों आपने देख रहे हैं इस पार्ट की भी रिंग पूरी तरह नीचे खिसक गई है हमने, ताकि हथौड़ी की मदद से पूरी तरह इन रिंग को सुरक्षित कर दिया। अब इतनी गैप में ये लगभग 5-6 महीने तक नहीं घिस सकती। ये देख लीजिए दोनों तरफ से इस पार्ट की भी इतनी ये कर दी हमने, रिंग नीचे खिसका दी। अब दोनों, अब इस वीडियो में आपने देखा दोनों, ये प्लास्टिक वाली रिंग जो आटा बार फेंकने का काम करती है, ये एक तो ये वाली, और दूसरी दोस्तों मैं आपको बता रहा हूँ ये वाली, और एक ये लोहे की रिंग। दोनों को किस प्रकार रिपेयर करते हैं हम आपको हमने अच्छे से लाइव जैसे बताया दोस्तों, दोनों पार्ट में कैसे कैसे करते हैं। और अधिक वीडियो के लिए दोस्तों हमारे चैनल को, यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। लेटेस्ट वीडियो पाने के लिए अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों। अब अगले वीडियो में हम आपको बताएंगे
इस पार्ट में जो नालियाँ बनाई गई है वो किस प्रकार घिसाई करेंगे हम, जो आधी आधी नालियाँ ही रह गई है ये घिसाई किस प्रकार करेंगे आप हमारे अगले वीडियो में देखना। थैंक यू दोस्तों, धन्यवाद।